ये फैक्ट तुम्हारे होश उड़ा देगा। जो पानी तुम पीते हो वो पानी जानवरों का झूठा पानी पीते आ रहे हो। तुम ऐसा पानी पी रहे हो जो लाखों करोड़ों साल पहले किसी न किसी डायनासोर ने पिया होगा, और ये 100% सच है। हो सकता है वही पानी तुम भी पी रहे हो। अब बताता हूँ ये कैसे हो सकता है। साइंस के अकॉर्डिंग वाटर मॉलिक्यूल्स कभी डिस्ट्रॉय नहीं होते। अर्थ का वाटर साइकिल इवेपोरेशन, क्लाउड्स और रेन, यही तो है। और ये प्रोसेस मिलियंस ऑफ ईयर से सेम चली आ रही है। मतलब जो पानी डायनासोर ने पिया वो बार बार रिसाइकल होके आज तुम्हारी गिलास तक पहुंच रहा है। अब ये मत सोचने लगना कि रिसाइकलिंग से उन डायनासोर का टच खत्म हो जाएगा। ओनली बैक्टीरिया खत्म होते हैं। तो नेक्स्ट टाइम जब पानी पियो सोचना हो सकता है उसमें जोरासिक का टच हो। इतना अच्छा फैक्ट है, सब्सक्राइब तो कर लो।